much for coming and accepting our invitation. Thank you so much. I'd like to request everyone. Airports, so that citizens like us can have a safe flight and protect us while we have a pleasant journey with our loved ones. It is a privilege to have among us today. We take this as an opportunity to show our gratitude for your service to the citizens, and we hope that you have a good time with your families today. The moving chant is a beautiful story all about recognition, inspiration, and the celebration of friendship and commitment, which is something that we as citizens can look up to you for. So once again, I thank you and request you to kindly accept this humble offering. We hope that you have a delightful day at your level. Thanks a lot. You will witness a special screening of our film Unchai today. Unchai is an inspiring subject highlighting friendship, hope and undying human spirit, where age is no barrier. ये film दिखाती है कि दोस्त लोग किस ऊंचाई तक जा सकते हैं. I am also thankful to Jayanti Bhai of GM Electric, Shri Mahavir Jain and Shri Anupamji Kher for all their help, cooperation and support. Thank you, Jayanti. But you people are making us visible, not only visible. Rather, this kind of camera and so many things. So, of course, I feel humble and a bit shy also. Thank you very much for this kind of honor. Definitely, we are doing one kind of service to the nation, no doubt about it. But we know very well that the kind of service that you people are doing is definitely much, much bigger than that of us. Whether we talk about filmmaking, whether we talk about manufacturing of different kinds of items for the country, if we do not have manufacturers, then we will not need CISF also. So that is why your services are equally important, and we respect you, we thank you very much. Definitely, we want to thank Rajashree has been doing a great job. And while talking to him, I told Parjata Saab that I have grown up watching Rajashree production movies. And it may be true not only for me, rather it could be true for not many people who are standing before me. So we will request you that please continue to make this kind of movies, the great inspiring movies, the movies about love and hope and expectations, and we are there to protect you people. Thank you. Thank you very much. Thank you so much, sir, for such kind. Thank you, sir. It means a lot to us having all of you here today, this evening. Thank you.
से CISF के हाथ में एयरपोर्ट सिक्योरिटी है. आई वॉज टॉकिंग टू धीरज जी आल्सो दैट वी फाउंड दे आर वेरी पोलाइट जेंटल एंड फ्रेंडली विद ऑल द पैसेंजर्स एट एयरपोर्ट. Firstly, a big thanks to all the key dignitaries for accepting the invitation and gracing us with your presence in this event. I would also like to extend a special thanks to the Unchai team, Rajashree Production and the GM team for hosting this wonderful event. PVR team, thank you for all necessary arrangements. I am sure all of us are eager to watch the film, which I am sure will be great delight. Thank you. A warm welcome to all the brave hearts. I would like to thank each one of you sincerely for accepting our invitation to this special screening for Unchai. It's an honor to host dignitaries like you. As we all know, the NSG bravely guards our country's borders for our safety. You are always on the guard even against the extremities of nature to keep us safe. While we have a good and secure time with our loved ones, we take this opportunity to show our gratitude for your service to the citizens, and we hope that you have a good time with your families today. The movie Unchai is a beautiful story all about determination, inspiration and a celebration of friendship and commitment, which is something that we as citizens can look up for you. So once again, I thank you and request you to kindly accept the sincere gesture. I hope that you enjoy the movie and have a wonderful time. Thanks. Jai Hind, Jai Bharat. All right. Thank you so much to the entire media team for being so cooperative. Then we would love to welcome Mr. Anupam. फिल्म ही जन्म मेरा राजश्री प्रोडक्शन में हुआ है
और अमित बाबू यहाँ हैं, अगली पीढ़ी के अवनीश जी यहाँ हैं। 1 जनवरी 1984 को साराज की शूटिंग शुरू हुई थी और ये मेरी 5वीं फिल्म है राशिनी के साथ, 4थी फिल्म है मेरी सूरज जी के साथ। सूरज जी अपने आप में एक बहुत ही अलग किस्म के डायरेक्टर, अलग किस्म के इंसान हैं और ये फिल्म उन्होंने अपने कंफर्ट जोन से निकलकर बनाई है। शायद उनको पता था कि पिक्चर के रिलीज़ होने के बाद 10 दिन बाद उनको एनएसजी कमांडो के लिए एनएसजीज़ के लिए शूट करना पड़ेगा, तो अलग से एक फिल्म बनाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप लोगों ने तो कमाल किया है जो आपने अलग अलग किस्म के लोगों के लिए हमारे शोज़ किए हैं। थैंक यू काजी, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू फॉर डूइंग दिस एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट टुडे दिस शो इज़ हैपनिंग। बट बेटा ऐसी ताली मारते रहना मेरे लिए हमेशा, बचपन से इसको पता लग गया कि मैं ताली से ही बात करता हूँ। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू ऑल, जय हिंद। थैंक यू, थैंक यू सो मच सर। Well, ladies and gentlemen, let's begin the most precious moment of this evening for something that we all are here, the felicitation. NSG, as we all know, the NSG bravely guards our country border for our safety. Being a Mumbaikar, where it's the month of November, in next few days we all are again going to remember the darkest day of Mumbai history, 26 November 2008. We will remember the brave hearts who sacrificed their life to save our city. Thank you for always guarding us so we can have a safe and secure time with our loved ones. This evening, we would like to thank you and felicitate you. To do the honor, I would request Mr. Anupam Kher sir once again to please join me. Mr. Avnish Suraj Barjatya sir, Mr. Ajit Kumar Ji Barjatya, Mr. Vikash Agarwal and Mr. Anil Kanya to please join me to do the honor. Mr. Jain, Mr. Ramesh Ji to please join me. Can we have a huge round of applause for them please? Thank you once again for joining us, and with this, ladies and gentlemen, here we begin. I would now like to call Major Sagar, second in command, to please join us. Let's give a huge round of applause to him, please. Thank you so much for joining us this evening. Sorry, sir. Thank you so much. Next, I would like to call Assistant Commandant Vineet Ji to please join us. Please join us.
I'm greatly inspired in the presence of CSIF jawans and NSG commandos. Their bravery is unbelievably inspirational. Unchai in a very small way is also about bravery of people who are above 60, 65. But to felicitate them today is be thankful to these two wonderful people along with the Ajit Babu and Rashri people. It's a great feeling to show the film to them and to be able to keep them going for the country. What they do is phenomenal, and this is a very small token of appreciation from our side to keep a special show for all of them. We are very thankful to all the people involved who have been instrumental in organizing this show very well, including PVR Juhu, my friend Jassi, he's always done, Jayanti Bhai, Vikas Ji, everybody. I think ये तो हम तो ऋणी हैं इनके NSG के और CSIF के IF के हम ऋणी हैं उनके लिए जो भी हम करेंगे कमी है और वो ऑर्गेनाइज हमें थोड़ा करना है वो खुद ही कर लेते हैं अपना ऑर्गेनाइजेशन जी बैक टू बैक फिल्म में हिट जा रही है आपकी ऊंचाई वो बहुत पसंद करें फैमिली के साथ लोग जा रहे क्या कहना चाहोगे मतलब कश्मीर फाइल हो हर कोई फिल्म के बाद आप बैक टू बैक हिट दे रहे जो अब मैं बड़ी मुश्किल से इस सवाल पर मेरे मुस्कुराहट दब जा नहीं रही है निकल रही है हाँ कश्मीर फाइल्स के बाद कार्तिकेय 2 और उसके बाद ऊंचाई और तीनों फिल्में जो हैं वो ज़िंदगी से जुड़ी हुई हैं बैरियर को ब्रेक करती हैं किसी फॉर्मूला पे नहीं है इस वजह से और भी खुशी की बात है एंड फॉर देम आज मेरी फिल्म जो इस साल की सालाना आमदन है वो 500 करोड़ हो गई है तो मैं अजीत बाबू मैंने आपको पता कि आज मैं 500 करोड़ का एक्टर हो गया हूँ तो खुशी की बात है बट दैट्स ऑल बिकॉज ऑफ द ऑडियंस जो ऑडियंस चेंज हुई है 202 साल में हमने जो पैंडेमिक में हर अपनी ज़िंदगी से उलझा है बट यही दया रहे हमेशा अगले साल ऐसा नहीं होगा मत उसका मतलब ये थोड़ा है कि ज़िंदगी रुक जाएगी मैं फिर भी काम करता रहूँगा आई एम वेरी हैप्पी एंड वेरी वेरी थैंकफुल एंड हम्बल्ड बाय द जेस्चर ऑफ द वर्ल्ड मैं बहुत पढ़ता हूँ और ऊंचाई में तो हमको इतना प्यार मिल रहा है मैंने बहुत फिल्में की हैं ये मेरी 520वीं फिल्म है मगर इतना प्यार मुझे एक्टिंग की तारीफ हुई है डायरेक्शन की तारीफ हुई है बट ओवरऑल फिल्म की जो तारीफ है फिल्म के जो करेज की तारीफ है जो सूरज बाबू चाहते थे जिस तरह की फिल्म बनाना अनबिलीवेबल है फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड एंड आई रीड ऑल माई मैसेजेस मेंशंस एवरीथिंग And it's phenomenal from an 80-year-old girl to an 80-year-old man. It is relating to everybody. Unchai is the Unchai and a very high point of my career. So what will be the many more surprises for you all the masses? And what will come next? कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है अगर एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के क्लर्क का बेटा अपनी 520वीं फिल्म की बात कर सकता है तो कुछ भी हो सकता है तो ये जो हमें ये फार्मूला जो है ना कि कुछ भी हो सकता है वो हमेशा ज़िंदा रखना चाहिए और फिल्में ऐसे ही थिएटर में भीड़ आ रही है लोग आ रहे हैं हंसते खेसते लोग मैं कितने लोगों को देख रहा हूँ अभी मैं आ रहा था तो पीछे जो गाड़ी लगवाता है वो कह रहा था कि किसी को कह रहा था भैया जगह नहीं मिल रही है यहाँ पर पार्किंग की फिल्म बहुत अच्छी है तो ये इसका जो क्रेज़ है दैट इज़ द मोस्ट अमेजिंग थिंग एंड वी आर थैंकफुल फॉर दैट क्या कह रहे हो जो अच्छी फिल्मों की जरूर चलेगी ये थोड़ा मैं कौन होता हूँ जी बताने वाला ये बस नमस्कार अरे नमस्कार मैं ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट दिस टॉपिक एट अ फंक्शन विच इज सेलिब्रेटिंग इट्स अ वेरी sensitive subject we should not be asking about this so flimsily thank you Rajashree productions gm aur pvr ko is baat ke liye dhanyawad karna chahunga ki ek aise auspicious mauke par unhone hame bhi apna saathi banaya cisf jaisa aapko pata hai
हमारे देश की सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज में से एक है, BSF, ITBP, SSB, CRPF, CISF, सबके काम बटे हुए हैं। हम इस हिसाब से खुशकिस्मत हैं कि हम आपके बीच में, आपके शहर में हैं। हमारे दूसरे भाई अभी ऊंचाइयों पर लद्दाख में और लेह में भी बैठे हुए हैं। सो हमारे काम को रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है, ये हमारे लिए बड़े सम्मान की बात है। इस बात के लिए हम शुक्रिया कैसे कहें मुझे नहीं पता। दूसरी बात, जहाँ तक इस मूवी का सवाल है, हम सभी लोग इस मूवी के लिए बहुत एक्साइटेड हैं। ऊंचाई मुझे मालूम है बहुत ऊंची फिल्म बनने वाली है, साबित होने वाली है, और हम लोग इस फिल्म को आज विटनेस करेंगे, इस बात के लिए काफ़ी एक्साइटमेंट है। आपने कहा हमारे जवान, हमारी फैमिलीज, इन सबको PVR ने, GM ने और आयुश्री ने इनवाइट किया है, सबकी तरफ से मैं शुक्रिया कहता हूँ। ट्रेलर देखते ही सबसे पहला रिएक्शन आप सभी का क्या था? कि ये फिल्म होप के बारे में है, फ्रेंडशिप के बारे में, और इससे बड़ी बात कुछ हो नहीं सकती। आज इस दुनिया को अगर कोई चीज़ सबसे ज़्यादा चाहिए तो वो है होप। सर, आप लोग आए कि चाहे हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं आशीष जी से, प्रोडक्शन बहुत सारे पाँच सात साल उसमें बन रही, मतलब फ्लॉप हो रही, बाइक फ्लॉप हो रही है, ऐसे प्रोडक्शन कितना सपोर्ट मिला था? राजश्री प्रोडक्शन को तो पूरा सपोर्ट है, और इनकी पिक्चरें देखते हम बचपन से देखते आ रहे हैं। जैसा सर ने भी पहले कहा कि हमने बचपन होश से संभाला है, तब से राजश्री प्रोडक्शन की पिक्चरें देख रही है, और ये पिक्चर भी सुपर हिट है, और आने वाली पिक्चरें भी सुपर हिट होगी इनकी। GM कंपनी ने सर ऐसा बहुत सारे किरदार है अलग अलग, लेकिन सबसे ज़्यादा किसका किरदार देखने के लिए आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं? सबका, दुनिया जानती है। सर कंग्रेचुलेशन, ऊंचाई को बहुत प्यार मिल रहा है, हम लगातार रिव्यूज कर रहे हैं, लोग बोल रहे हैं सर फ्रेंडशिप है, और ये सभी जो यंगस्टर है अपने फैमिली के साथ पूरी फिल्म देखने जा रहे हैं, क्या कहना चाहोगे सर? सिर्फ लव मिल रहा है प्यार ऑडियंस से, और हाउसफुल चल रहा है, इट हैज़ बीन अप्रिशिएटेड अ लॉट, एंड द कलेक्शंस आर ऑल्सो मेंटेनिंग वेरी स्टेडी, सो वी आर हैप्पी अबाउट इट, हैप्पी विद इट। जैसे कि हम देख सकते हैं कहीं ना कहीं फ्रेंडशिप दिखाई गई है, आप सभी की भी बहुत अच्छी फ्रेंडशिप होगी, जब भी आप आपके काम में होंगे कुछ शेयर करना चाहेंगे आपके काम? देखिए, हम लोग ग्रुप में काम करने के आदी हैं। फोर्सेज जो हैं, फोर्सेज में एक इंडिविजुअल का कोई महत्व नहीं होता, फोर्सेज जो हैं वो यूनाइटेड ग्रुप या फोर्स के तौर पर काम करती हैं, तो उसमें तो दोस्ती होनी ही है, और वो दोस्ती लॉन्ग लास्टिंग, एवर लास्टिंग दोस्तियाँ होती हैं। हम लोग एक दूसरे के लिए जीते मरते हैं। सर, आपने कहा कि CISF को जो टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करना वेरी इंपॉर्टेंट, तो आजकल में जो टेक्नोलॉजी जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, क्या आप उससे संतुष्ट है? टेक्नोलॉजी क्या बेहतरीन हो रही है जो हमारी सिक्योरिटी, बिकॉज एयरपोर्ट और हर जगह सिक्योरिटी का वेरी इंपॉर्टेंट टूल, आप क्या कहना चाहोगे? दुनिया में कोई ऐसा देश नहीं है जिससे हम टेक्नोलॉजी के मामले में पीछे हैं। अगर हम लोग एविएशन सिक्योरिटी की बात करेंगे, तो एविएशन सिक्योरिटी में अगर कोई नई इजाद होती है तो अगले रोज़ आपको इंडिया में उसका ट्रायल चलता हुआ दिखाई देता है। हम बहुत जल्द मुंबई में भी बहुत सारी नई टेक्नोलॉजीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे। हमने बहुत सारे ट्रायल्स किए हैं, बॉडी स्कैनर का ट्रायल किया है, CT स्कैनर्स का ट्रायल किया है, अभी हम लोग डिजी यात्रा की तरफ चल रहे हैं, डिजिटल यात्रा, यानी कि पूरे ट्रैवल के दौरान कोई पेपर नहीं, कोई स्टैंपिंग नहीं, ये सारा कुछ आपका फेस कर रहा होगा। तो टेक्नोलॉजी बहुत ज़रूरी है, सिक्योरिटी के फील्ड में बेहद ज़रूरी, और हम लोग उसमें काफ़ी आगे चल रहे हैं। सो व्हाट यू वुड लाइक टू से, व्हाट विल बी द अपकमिंग न्यू प्रोजेक्ट्स फ्रॉम द राष्ट्रीय साइड? आवर नेक्स्ट फिल्म इज गोइंग टू बी डायरेक्टेड बाय अवनीश, ही विल टेल यू अबाउट। नहीं, तो ये जो अगली फिल्म आ रही है वो यंग रोमांटिक फिल्म होगी हमारी, और अभी शूटिंग उसकी शुरू हो जाएगी अभी, और अगले साल मिड ऑफ नेक्स्ट ईयर तक हमारी द स्टार कास्ट विल बी, वी विल हैव मिस्टर सनी देओल्स यंगर सन राजवीर, उनका भी डेब्यू होगा मेरे साथ, और पलोमा इज आर हीरोइन, शी इज़ द डॉटर ऑफ मिस पूनम ढिल्लों। तो वी आर वेरी एक्साइटेड फॉर दिस फिल्म, एंड ऊंचाई को जितना प्यार मिला है
हमने इतनी मेहनत की और इसी मेहनत से हम अगली फिल्म भी बनाएंगे और बनाते जाएंगे, क्योंकि सलमान सर के साथ थोड़ी तैयारी है फिल्म हम आपके सलमान सर के साथ तो फिल्म अभी मेरे फादर ही बनाएंगे, सूरज जी बनाएंगे। उसके जो जब प्रोजेक्ट रेडी होगा अनाउंस करने के लिए तो हम आपको ज़रूर बताएंगे, अभी कुछ बोल नहीं सकते लेकिन ज़रूर प्लान तो है। फैमिली फिल्म में काफ़ी कम बनती है और ओरिजिनल, जैसे कि ऊंचाई है काफ़ी ओरिजिनल है। ऋषम टू माइट भी रीमेक फिल्म है, लोग पसंद करें लेकिन ओरिजिनल फिल्म में आप लोग ज़्यादा बनाते हैं, तो ओरिजिनल फैमिली फिल्म कब हम ज़्यादा देख सकेंगे? जी देखिए, ऊंचाई भी एक तौर से आप देखें तो फैमिली का एक स्पेस, जो आजकल जो फ्रेंडशिप फैमिली फ्रेंड्स तो आजकल फैमिली हो गए हैं, तो हमारी यही कोशिश जारी रहती है कि हम फैमिली के लिए अच्छी फिल्में बनाएं, होलसम एंटरटेनमेंट फैमिली फिल्म्स बनाएं और बनाते रहेंगे क्योंकि ये हमारी स्पेशलिटी है एंड विद एवरी जनरेशन वी ट्राई टू मेंटेन द सेम। वेल लास्टली अ मैसेज टू द ऑल द मासेस हु गिव एन नंबर ऑफ लव्स टू द ऑलवेज फॉर द राष्ट्रीय प्रोडक्शन। क्या हु गिव ऑलवेज एन नंबर ऑफ लव टू द राष्ट्रीय प्रोडक्शन, व्हाट विल बी द मैसेज टू द मासेस? जस्ट कंटिन्यू विद द सेम लव एंड अफेक्शन व्हिच यू हैव गिवन अस सो फार, इन फ्यूचर आल्सो। We have just completed 75 years of the Rashtri organization. So, because it was started in 1947 by my father. Jayanti sir, क्या कहना चाहेंगे का जो आपने यहाँ पे special screening रहा, क्या कहना चाहेंगे? राजश्री की ये पिक्चर जो है ना, हम एक बार सूर्य जी से मिलने गए थे, इतना अच्छा ओवरऑल लगा। तो वी आर वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ दिस मूवी, बट द अप्रिशिएशन दैट मूवी हैज गॉट इन लास्ट 10 डेज आई थिंक इज अनइमेजिनेबल। We have seen a lot of elders coming, a lot of grandparents coming with the children are getting the parents out. I think this is one of its kind movie and it will be a legendary movie for every one of us. जैसा कि ये फिल्म फ्रेंडशिप पे, तो कहीं लगता है कि जयंती सर और सूरज सर में बहुत फ्रेंडशिप ज़्यादा है। राइशी इज बीन अवर यू नो लाइक दे आर लाइक ए टेम्पल फॉर एनीबडी ऑफ अस हियर, बिकॉज द वे दैट वी लर्न लॉट ऑफ यू नो लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फ्रॉम दिस पीपल, आई थिंक डिफरेंट ऑरा ऑफ वी आर प्लानिंग टेलीविजन शो एज वेल एज वेब सीरीज ऑल्सो। वी आर पार्ट ऑफ दिस मूवी लिटिल बिट लाइक ए मीडिया पार्टनर्स, बट व्हेन अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिली विल बी सो प्रिविलेज टू बी पार्ट ऑफ एनी ऑफ देयर मूवीज। थैंक यू। ऊंचाई को इतना ऊंचाई मिल रही है, क्या कहना चाहेंगे और कहां तक ऊंचाई पहुंचे? द नेम इटसेल्फ इज ऊंचाई, तो ये अपने बॉलीवुड की सबसे बड़ी अच्छी पिक्चर मानी जाएगी, जिसमें परिवार उनके बच्चे एल्डर सब आ रहे हैं, तो ऐसी फिल्म कभी आई नहीं है और इट विल टेक इट्स ओन ऊंचाई। थैंक यू। थैंक यू सो मच। थैंक यू।